माता पिता की ये एक इच्छा अगर अधूरी रह गई तो संतान चाहकर भी सुखी नहीं रह पाती। भक्तों, आज जो बात कही जाएगी वह न किसी शास्त्र की कठिन भाषा में है, न किसी विद्या के घमंड में। ये बात है माता पिता के हृदय की। वह बात जो वे बोल नहीं पाते, पर जिसके अधूरे रह जाने से संतान का जीवन भीतर भीतर टूटता रहता है। आप में से बहुत लोग होंगे जिन्होंने मेहनत की, पूजा की, व्रत रखे, फिर भी मन में चैन नहीं पाया। कारण बाहर नहीं, भीतर है। शास्त्र कहते हैं अगर माता पिता की एक इच्छा अधूरी रह जाए तो संतान के घर में सुख टिकता नहीं। अब आगे जो मैं आपको बताने जा रहा हूं उसका प्रभाव इतना गहरा है कि जिसने भी माता पिता की से एक इच्छा को समझ लिया उसके जीवन की दिशा ही बदल गई। ये कोई साधारण कथा नहीं है, ये माता पिता के हृदय से निकली हुई पुकार है जिसे अनसुना करने पर संतान चाहकर भी सुखी नहीं रह पाती। इसलिए प्रेम से बोलिए राधे राधे और इस पावन कथा को अंत तक मन, वाणी और भाव से सुनिए। बहुत पुरानी बात है। एक घने जंगल के किनारे बसा था एक छोटा सा गांव, नाम था हरिपुर। वहां के लोग खेती बाड़ी करते, मवेशी पालते और देवी देवताओं की पूजा में दिन बिताते। उस गांव में रहते थे दो भाई, बड़े का नाम था हरिया और छोटे का नाम था मोरिया। दोनों के माता पिता बहुत ही धर्मी थे। पिता का नाम था गोविंद राम और माता का नाम था सुकिया। गोविंद राम खेतों में मेहनत करते, सुकिया घर संभालती। दोनों भाइयों को उन्होंने बहुत प्यार से पाला था। हरिया बड़ा था, जिम्मेदार, लेकिन थोड़ा लालची स्वभाव का। मोरिया छोटा था, सरल, सीधा सादा। दिल का साफ दोष एक दिन आया जब भाग्य का खेल खेला। सुखिया मां को असाध्य रोग ने घेर लिया। गांव के वैद्य आए, जड़ी बूटियां दी, मंत्र पढ़े, लेकिन कुछ फायदा न हुआ। सुखिया दिन बहर दिन कमजोर पड़ती गई। गोविंद राम रोते हुए पुत्रों को बुलाया। हरिया और मोरिया उनके चरणों में बैठे। सुखिया ने कमजोर स्वर में कहा, बेटा हरिया, बेटा मोरिया, सुनो मां की अंतिम इच्छा। हमने तुम्हें एक ही गोद में पाला, एक ही थाली से खिला। मेरी इच्छा है कि तुम दोनों कभी अलग न हो। जो धन धान्य है आधा आधा बांट लो, लेकिन भाईचारा कभी न तोड़ना। अगर ये इच्छा अधूरी रही तो तुम कभी सुखी न रहोगे। वचन दो बेटो। हरिया ने तुरंत कहा, मां वचन देता हूं। मोरिया ने भी सिर झुकाकर कहा, मां कभी न छोड़ूंगा भाई का साथ। सुखिया की आंखों में आंसू थे, मुस्कान थी।